بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صمت نجا او كما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد میرے محترم دوستو بزرگو بھائیوں اللہ رب العزت نے یہ اعضاء جو ہمیں دیے ہیں نا اعضاء ہاتھ پاؤں ناک کان حلق زبان یہ اللہ رب العزت کی امانت ہیں اسی لیے مسئلہ بھی یہی ہے یہ تو مسئلہ کی بات آگے بتا رہا ہوں ویسے کہ یہ اعضاء کا جو ڈونیٹ کرنے کا ایک سلسلہ دنیا والوں میں رائج ہے کہ فلانے کو میں آنکھیں عطیہ کر دوں گردہ دے دوں یہ دے دوں وہ دے دوں شرعیت میں اس کی ایسا کرنے کی اجازت ہی نہیں گناہ ہے ہماری چیز ہی نہیں تو ہم کیا کسی کو دیں گے زندگی میں 10 روپے دیتے ہوئے تو جان نکلتی تھی اب دوسرے کی چیز پر فیاضی دکھا رہے ہیں جو ہماری ہے ہی نہیں ڈونیٹ کرنا ہے خدمت کرنی ہے پیسوں سے کرو اللہ نے مال دیا ہے وہ تو تھپیاں بنا کے رکھ رہے ہوتے ہم کہ جی میرے آگے کام آئے گا آگے جو خرچ کرے گا وہ کام آئے گا جو رکھے گا وہ کام نہیں آئے گا وہ تو وبال جان بن جائے گا یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرے گا وہ کام آئے گا وہ دنیا میں بھی کام آئے گا اولادیں بھی صحیح رہیں گی پھر جب تم چھوڑ کے جاؤ گے تو خرچ بھی پھر صحیح کرے گا اور آخرت میں بھی وہی مال کام آ جائے گا جو آپ نے اللہ کے لیے بھیجا تھا تو بات یہ چلی تھی کہ یہ اعضاء اللہ کی امانت ہیں تو اللہ رب العزت نے جس طریقے سے اس کو استعمال کرنے کو کہا گیا اس کو اسی طرح استعمال کرنا ہے ورنہ پھر یہ خیانت ہو جائے گی ظلم ہو جائے گا اب آج تھوڑی سی بات زبان پہ کرتے ہیں یہ زبان کیونکہ ایک ایسا عضو ہے یہ انسان کا کہ یا تو یہ انسان کو اتنا بڑا آدمی بنا دیتا ہے کہ آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا یا یہی زبان انسان کو اتنا ذلیل کر دیتی ہے اتنا نیچے گرا دیتی ہے کہ آدمی سر اٹھانے کے قابل بھی نہیں رہتا اس لیے بہت اہم ترین چیز عضو ہے یہ اکثر گناہوں کا صدور اس زبان سے ہی ہوتا ہے ابھی میں کچھ آگے ذکر بھی کروں گا ان کا بے شمار گناہ اس زبان سے ہوتے ہیں جب ہی اسی لیے میں اکثر بتاتا ہوں ہمارے علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ ہر انسان کے اعضاء کھلے ہوئے ہیں استعمال کے اعتبار سے لیکن زبان کو دو تالے لگائے اللہ نے ایک دانتوں کے پیچھے رکھا اسے پھر ہونٹوں کا دو تالے لگائے اس کو اتنی حفاظت کرنی ہے اسی لیے تو کہا نا کہ من صمت نجا حدیث مبارکہ میں جو خاموش رہا اس نے نجات پالی حضرت امام غزالی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ جب اللہ رب العزت کسی شخص سے اعراض کرتے ہیں نا اس کو پرواہ نہیں ہوتی کرتے تو اس کو بک بک میں لگا دیتے ہیں یعنی وہ آدمی بس الٹی سیدھی بول رہا ہوتا ہے یہ اللہ کی اعراض کی دلیل ہے
कि अल्लाह उससे नाफरमा, अल्लाह उससे नाराज है, बस बोले जा रहा है बोले जा रहा है, उसको खुद नहीं पता होता मैं क्या बोल रहा हूँ। इसलिए इससे बहुत संभाल के इसको चलाना है, बहुत एहतियात से काम करना है इसको। आज सबसे ज्यादा हमने आजादी हमारे पास जुबान की है, जिसका दिल चाहता है, जैसे दिल चाहता है, जहां दिल चाहता है, जिस पर दिल चाहता है इस्तेमाल कर डालते हैं। न ये देखते हैं कि ये आलिम दीन है, न ये देखते हैं कि ये एक कोई दुनिया के एतबार से कोई है, या ये न ये देखते हैं कि ये छोटा है बड़ा है बूढ़ा है जवान है, बस बोलना है। कुछ बस सुना उसके बारे में पता चला, ये आदमी की सबसे बड़ी जहालत की अलामत करार दी गई है कि आदमी सुने और सुनी सुनाई बात को आगे पहुंचा दे। हदीस में इसको जहालत करार दिया, बिल्कुल बेवकूफ तरीन इंसान करार दिया है कि इधर सुने और आगे पहुंचा दे, ना तहकीक ना सुना ना पता करा क्या हुआ, बस जो मुंह माया बोल दिया, मुल्ला डीजल बोल दिया, जिसका दिल चाह किसी को फलाने को बोल दिया, किसी बुजुर्ग को बोलना चाह बोल दिया, जबान तो चल रही होती है, सोचते नहीं है कि इसकी पकड़ कितनी सख्त है। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैही रक़ीबुन अतीद, एक निगहबान मौजूद है जो इसको रोक, इसको देख रहा है और लिख रहा है। कल भी मैंने आपको बताया था ना कि रामन कातिबीन यालमून मा तफ़अलून, सब लिखे जा रहे होते हैं। कल कहेगा फिर ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, ओहो इसने तो सब कुछ मेरा जो छोड़ा, छोटा था बड़ा था उसने तो कुछ भी नहीं छोड़ा, सब कुछ उसने हिसार कर लिया, सब कुछ उसने लिख दिया। सोच भी नहीं होते हम कहां किस वक्त क्या बोल देते हैं, किसके बारे में बोल रहे होते हैं, बगैर तहकीक के बोल रहे होते हैं मेरे दोस्तों, अपने लिए वबाले जान बना रहे होते हैं, अपने लिए मुसीबतें बना रहे होते हैं, फिर कहते हैं पता नहीं हमारे ऊपर यारी क्यों मुसीबतें आई हैं। उसी जुबान की वजह से तो आई थी कि फलाने ऊपर इल्जाम लगाया, फलाने के ऊपर बात कर दी, बस एक बात चली चली मार्केट के अंदर, कल जो मैं बता रहा था आपको सोशल मीडिया में शुरू हुई, बस शुरू हुई, चलो चलो भाई, एक ने दो दूसरे तीसरे कमेंट चल रहे हैं, क्या हुआ उसका नतीजा, क्या होता है नतीजा, सोचता भी नहीं आदमी। तो जुबान मेरे मोहतरम बड़ी एहतियात तरीके से इस्तेमाल करनी है। इसलिए उलमा ने लिखा है ना कि एक शख्स जो सारी जिंदगी तकवे वाली जिंदगी इख्तियार करता है, सारे दीन के काम कर रहा होता है, लेकिन अखीर वक्त में आता है, हदीस में आता है, अखीर वक्त में आता है और एक आदमी कलमा कुफ्र या ऐसा जुमला कह देता है, वो सारी चीज़ें उसकी गारत हो जाती है, पता भी नहीं सोचता आदमी, सोच सोच क्या कह रहा हूँ मैं, और सारी जिंदगी गलत काम किए थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसी कोई ना कोई तौफीक दे देते हैं कि कोई अच्छा कलमा कह देता है, कोई अच्छी बात कह देता है, और फिर कह के मर जाता है सीधा जन्नत में। इसीलिए कहा ना कि शायर का शायर इस्लाम हो या सुन्नत का मजाक उड़ाना ये कुफ्र है। कैसे मजे से हम दाढ़ी का मजाक उड़ा रहे होते हैं, पर्दे का मजाक उड़ा रहे होते हैं, सोचा कभी, इस्लाम से खारिज हो जाता है। मौलवी ऐसे नहीं कह फतवा लगा रहा आपको मौलवा, कुरान भी कह रहा है उसके अमल हबत जाया हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। फुकहा ने यहां तक लिखा है कि अगर उसने ये अमल कर दिया, बीवी भी गई, हज जो किया था वो भी खत्म, इस मजाक उड़ाने से निकाह भी टूट गया, और जो हज किया था वो भी दोबारा करे, वो भी खत्म, कल आदम। ये कह देने से कि मौलवी बोल रहा है मसले के हल नहीं निकल आएगा, यह आपकी जान बख्शी नहीं हो जाएगी। हमें मेरे दोस्तों हर लम्हा हमें मुतनब्बे किया जा रहा है, हर चीज का हमें कुरान और हदीस के अंदर बताया जा रहा है कि क्या करना है हमें, क्या नहीं करना। आजादी जिंदगी आजादी नहीं है, मुसलमान की आजादी है ही नहीं, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ, मुसलमान की मुसलमान आजाद है ही नहीं, मैं नहीं कह रहा, हदीस कह रही है, हदीस मुबारक कह रही है, दुनिया सिजनुल मोमिन व जन्नतुल काफिर, फैसला आपके हाथ में मेरे हाथ में, ये दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है तो आजाद होता है, ए प्लस क्लास मिल जाए अगर आपको, एयर कंडीशन के साथ, फुल अय्याशियां खाने पीने के साथ,
किसी भी सियासतदान के साथ आपको जगह मिल जाए बैठने की वहां पर, और आप करें ठीक है मैं मुतमईन हूँ। है कोई मुतमईन होगा? कैदखाना तो कैदखाना है, दुनिया से जिनुल मोमिन, तो मोमिन आजाद नहीं है मेरे भाई, आजादी जन्नत में है। वहां कहा गया जो चाहो करना, जैसे चाहो करना, जो खाना पीना घूमना फिरना, वो जन्नत में अल्लाह ने हमारे लिए आजादी रखी है। ये तो कैद खाना है, फिर जो चाहो करो, जैसा चाहो करो, जैसा चाहो खाओ पियो, जो चाहो बोलो, जो चाहो खाओ करो, वो वहां पर है, यहां नहीं है। तो हमें आजादी नहीं दी गई, चाहे आजादी सहाफत का नारा लगाओ, चाहे आजादी निस्वा का नारा लगाओ, आजाद हम नहीं हैं। ये आप ज़हन में रखिए, हम तो कैद हैं, अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के अंदर कैद हैं। अब इससे जो आजाद होना चाहता है उसके लिए दरवाजे कुफर के लिए हैं, वजन्नतुल काफिर, दरवाजे खुले हुए हैं, वजन्नतुल काफिर, काफिर के लिए जन्नत, दुनिया है, जो चाहो करें, जैसे चाहे किए, खाएं पिए उड़ाएं शराब नोशी ये वो अय्याशी करें, कोई पूछने वाला है? उनका भी यही नारा है कि जी हमारे मामलात में कोई मुदाखलत ना करो, हमारे मुसलमान भी अब यही कह रहे हैं हमारे मामलात में कोई मुदाखलत ना करो, हम जो चाहे करें। तो फिर ठीक है, मन तशब्बह बिकौम इन फहुव मिन, वो भी कायदा बयान हुआ है, सब चीजें बयान हुई हैं, कोई चीज छुपी हुई नहीं है मेरे भाई, हर चीज हर लम्हा हर एक का जवाब मौजूद है, हर चीज का जवाब है अल्हम्दुलिल्लाह। इस्लाम बहुत मजबूत मजहब है, बहुत मजबूत दीन है, सारी चीजें मौजूद है, सारे जवाब कुरान में भी है, हदीस में भी है, अकली दलाइल भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, परेशानी की बात नहीं है। इस्लाम ना कभी कमजोर था, ना है, ना होगा, ये अच्छी तरह रख लें। इंसान कमजोर था, है और रहेगा, अमल के एतबार से उसकी कमजोरी होगी। इस्लाम कभी, इस्लाम को खतरा नहीं था, याद रखिएगा, ना होगा, हाँ जहन से निकाल दीजिए कि इस्लाम को खतरा है, कभी इस्लाम को खतरा नहीं हुआ। मैं नहीं करेंगे, मैं और आप नहीं करेंगे, अल्लाह किसी जानवर के सजा मेरे दोस्त से उठाकर अपना दीन का काम ले लेगा, उसकी जरूरत नहीं है, कोई एक नई मखलूक पैदा कर देगा, उसके लिए कोई हमारी और आपकी जरूरत नहीं है मेरे भाई, अल्लाह कादिर है। उसको हिफाजत करनी थी अपने बैतुल्लाह की, एक छोटे से परिंदे से करवा ली, कौन है हमें और आप, हजारों का लश्कर था, करवाया एक छोटे से परिंदे से काम, इसको जरूरत नहीं है मेरी और आपकी। इसलिए मेरे भाई आजादी के नारे ना लगाओ कि मैं आजाद हूं, मैं जो चाहूं कहूं, मैं जो चाहूं बोलूं। हमें और आपको समझाया गया है कि भाई इसकी हिफाजत करो, हर तुम्हारे इस बात के ऊपर एक निगहबान मौजूद है जो तुम्हारी बात को ले रहा है और तुम तक पहुंच, और आगे जो है वो उसको लिख रहा है, और फिर कल कयामत के दिन वो सारी चीजें खुल जाएंगी, वो सारी स्लाइडें चल जाएंगी, जो आज हम स्लाइडों में देख रहे हैं ना, वो सब स्लाइडें चल खुल जाएंगी वहां, फिर आदमी क्या करेगा। ये तो अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने यहां भी सत्तारी का मामला किया हुआ है मेरे दोस्तों, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। वो हदीस में आता है ना कि कल कयामत के दिन जब इंसान अल्लाह के पास आएगा, सामने होगा, तो एक शख्स लाया जाएगा जिसके बहुत सारे गुनाह होंगे, सगीरा भी होंगे, कबीरा भी होंगे, बहुत सारे होंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके करीब जाएंगे, क्या कैफियत है उसको, नहीं मतलब उसकी कुर्बत क्या होगी, उसको छोड़ दीजिए आप, और उससे साथ हिस्सा से कहेंगे तूने फलाना काम किया, तूने फलाना काम किया, तूने फलाना काम किया। हदीस में आता है वो सगीरा गुनाह गिनवाए जाएंगे, छोटे छोटे जो गुनाह उसने किए, फलाना किया, फलाना किया, फलाना किया। अब इंसान ना तो नहीं कर सकता, और इंसान हदीस में आते अंदर ही अंदर परेशान होगा कि ओहो गया मैं तो, ये तो गया, मर गया मैं तो, सब कुछ ये तो आया हो गया, सब कुछ सामने होगा, मेरा क्या होगा, मैं तो गया। हदीस में आते अल्लाह उसके पास जाएंगे कान में और फरमाएंगे कि ऐ मेरे बंदे, मैंने दुनिया में भी तेरी सत्तारी करी थी, आज भी तेरी सत्तारी करूंगा, जहां मैंने तेरे सारे गुनाह को माफ कर दिया और तेरे गुनाह को मैंने नेकियों में तब्दील कर दिया। हदीस में आता है कि वो बंदा उछलेगा कूदेगा और कहेगा अल्लाह वो मेरा फलाना गुना भी तो है, अल्लाह मेरा फलाना गुना भी तो था, अब बड़े बड़े गुनाह गिनवाएगा, अल्लाह फरमाएंगे हाँ मैंने तेरे उसको भी बख्श दिया जा। कितनी अल्लाह की करीमी है, अल्लाह की सत्तारी है मेरे दोस्तों, कितना अल्लाह का, अल्लाह की मेहरबानी है हमारे ऊपर कि यहाँ पर भी अल्लाह ने, मैं हमेशा आपको कहता हूँ कि मेरे बारे में अगर आपको पता चल जाए तो आप मेरी शक्ल भी ना देखें, जो मेरे अंदर के मामलात हैं अल्लाह जानता है, और आप लोग भी पता चल जाएं तो मैं आपको ना मिलूं आपसे,
तो ये तो कितनी अल्लाह की सत्तारी, अल्लाह ने गफारी की, हम एक दूसरे से मिल रहे हैं, बैठ रहे हैं, सबके मामला छुपे हुए हैं, पर्दा लड़ा हुआ है। क्या ख्याल है दोस्तों, बोलो, गलत कह रहा हूँ? तो इसलिए यही अच्छा है। तो दूसरों पर अगर जुबान चलेगी, अपने लिए जुबान चलवाने के लिए तैयार रहो, बस ये है असल जो कायदा कुल्लिया है। मन ज़हिका ज़हिका, जो दूसरों पे हंसता है ना उस पे हंसा जाता है, फिर उस पे भी हंसते हैं। हम अपने अपनी इस जुबान की हिफाजत करते हुए किस बुनियाद पर अगर हिफाजत नहीं करेंगे सामने वाले को, हम कह रहे हैं मैं क्या हूं, पहले अपने अंदर तो झांके, हम अपनी हैसियत तो पहचाने हम। मेरे दोस्तों, दूसरों के ऊपर हम बैठे हुए तनकीद कर रहे होते हैं कि ये कैसे चल रहा है, ये कैसे उठ रहा है, ये कैसे खा रहा है, ये कैसे पहन रहा है, ये क्या घूम रहा है, ये क्या कर रहा है। फजूलियात के अंदर इतना फालतू वक्त है हमारे पास। फालतू वक्त की तो अलामत है ये, और क्या है कि उस वक्त को दीन के हुसूल के लिए नहीं लगाना मेरे भाई, बस एक दूसरे पर इल्जाम तराश। जुबान से जो बात सही निकलती है ना, फिर अल्लाह असर भी करता है। मशहूर वाक्य हजरत फुज़ैल इब्ने अय्याज़ रहमहुल्लाह का, कि डाकुओं के सरदार थे, डाकू लूटा करते थे, ताजिरों को भी लूटते थे, हाजियों को भी लूटते थे, सबको लूटते थे। एक को लूटा हाजी को, वो शख्स गया कहीं पीछे लौटा के जाए साइड पे हो गया बेचारा, और क्या, और उसने फिर अल्लाह के आगे दो रकात नमाज तहज्जुद में नियत बांधी, और फिर उसने आयत पढ़ी, अलम यानी लिल्लदीन आमनु अन तक्षा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह, कि अभी तक ईमान वालों के दिल अल्लाह की याद से पसीजे नहीं, कमजोर नरम नहीं हुए। ये उसने दिल से आवाज निकाली, जुबान से आयत पढ़ी। ये आयत कान में पड़ी फुज़ैल इब्ने अय्याज़ रहमहुल्लाह के, डाकुओं थे, डाकुओं के सरदार थे, लेकिन जब अल्लाह ने कबूल करना होता है तो अल्लाह कोई भी किसी जुबान की बात किसी की निकली हुई अल्लाह ताला असर कर जाती है। और फिर तहज्जुद का वक्त वैसे कबूलियत का वक्त होता है, वैसे अल्लाह सामने मौजूद होते हैं सबके लिए, सबके लिए। भाई उठ के देखो तो एक दिन, हर रोज अल्लाह रब्बुल इज्जत आवाज लगा रहे होते हैं। मेरे दोस्तों, ये रमजान के महीने के अंदर, लैलतुल कद्र के अंदर, वो तो है ही अपनी जगह, हर रोज अल्लाह रब्बुल इज्जत आवाज लगा रहे होते हैं। है कोई मुझसे मांगने वाला, है कोई अपने रिस्क को, रिस्क को मांगने, जो रिस्क में दूर उसके रिस्क को कुशादा करूं, मैं उसको रिस्क अता करूं, है कोई अपनी हाजत को मानने वाला, मांगे मैं उसको दूं। तो वो भी एक वक्त ऐसा ही था कबूलियत का, फौरन दिल पे जाके बात लगी, कहा अलान अलान, हाँ वो वक्त आ गया, हाँ वो वक्त आ गया। फौरन सब कुछ छोड़ा छाड़ा, तौबा की, इस्तगफार किया, सारा लूटा हुआ माल वापस किया, जो हक है, जो जरूरत है कि हम अगर किसी का हक मार रहे हैं तो उसका हक वो तो माफ कर दे, वो अलग बात है, लेकिन असल हक ये है कि हम उसका हक अदा करें, चाहे विरासत के एतबार से हो, चाहे उधार खाया हुआ एतबार से हो, चाहे कारोबार के लेन देन के एतबार से हो। माल बड़े मजे से हम लोग खा रहे होते हैं, बड़ा जुल्म करते हैं, दबा के दें और परवाही नहीं कर रहे होते हैं। वारिसिन का हक पता ही नहीं होता है, कहाँ खाया, किधर डकार ली, किधर हजम हो, हजम नहीं होता है वो। वो गले में तौक बांधकर, हदीस की रूह से गले में तौक बांधकर डाला जाएगा। हाँ समझ रहे, गले में तौक बांधकर जहन्नम में फेंका जाएगा, फिर उसकी तपिश उससे अंदाजा होगा। आदमी को किसी का हक मारना कितना मामूली बात है, हम तो यहाँ समझते हैं कि परवाही नहीं है, जो चाहो करो, जैसे चाहो करो। नहीं मेरे दोस्तों, और सबसे ज्यादा जो हम सबसे ज्यादा गड़बड़ करते हैं वो विरासत के माल में करते हैं, सबसे ज्यादा अच्छे अच्छे इस मैदान में फिसल जाते हैं, क्योंकि जाता हुआ नजर आ रहा होता है ना, बड़ा अजीब मसला हो रहा होता है। फिर तावीलें भी होती हैं, अब्बा ने मुझे दिया था, अब्बा ने ऐसे कहा था, अब्बा के वक्त में ये था, मैंने मेहनत करी थी, मैंने ये किया था, ये सारी बातें करते हैं। खैर बहरहाल मौजू इस वक्त नहीं, लेकिन मेरे भाई ये भी जुल्म कर रहे होते हैं। तो उन्होंने भी, फुज़ैल इब्ने अय्याज़ रहमहुल्लाह ने भी सारा लुटाया, वापस किया, और फिर तौबा करके अल्लाह से माफी मांगी, और फिर हज के लिए, क्योंकि वो हज कई वाले लोग थे जिनका लूटा था माल, और साथियों से कहा, ये देखो मैं तलवार को तो तोड़ रहा हूँ जिनसे मैं लोगों को लूटा करता था, मैं तो आज अल्लाह से दोस्ती करके मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ। साथियों ने कहा, आप सरदार जी जब आपने कर लिया तो हमें भी, हम तो आपके साथ ही थे, पहले भी थे, अब भी आपके साथ हैं, जो हमने भी सब कुछ छोड़ा, सब कुछ ने, सबने तौबा करी, और सब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के लिए, अल्लाह के घर पे रवाना हो गए। तो ये मेरे दोस्तों
वो जुबान से बात निकली थी ना, अलम यानी लिल्लदीन आमनु, अल्लाह ने उसको कैसे दिल पे असर कराए। तो देखो ये जुबान इतनी अच्छी चीज है कि अगर एक अच्छा बोल किसी को कह दो, कोई मुस्कुरा के किसी की बात कर दो तो सदके का सवाब। एक अच्छी बात मुंह से निकाल दी, इसलिए तो हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह ने फरमाया था ना, जब उनसे सवाल किया था कि इस इंसान के आज़ा में सबसे अच्छी और सबसे बेहतरीन चीज कौन सी है, कौन सा उज्व है, फरमाया जुबान। कहा इस उज्व में सबसे बदतरीन उज्व कौन सा है, कहा जुबान। जाहिर है अच्छी जगह इस्तेमाल हुई, अच्छे लोगों के लिए इस्तेमाल हुई, अच्छी बात कही तो अच्छा हुआ ना। मैं इंशाल्लाह इस वक्त बोल रहा हूँ तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अच्छी बात कर रहा हूँ तो अच्छा इसमें मुझे अजर मिलेगा इंशाल्लाह। और अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे इस जुबान से मैं गलत बात इस्तेमाल कर दूं, गलत किसी को बुरा भला कह दूं तो कितनी खतरे की बात है, गया आदमी का मामला ठंडा। तो इसलिए इसकी इसकी अहमियत इतनी है। और मैंने अर्ज किया ना कि गुनाह हम बहुत सारे इसके जरिए से करते हैं, सबसे बड़ा गुनाह को क्या करते हैं हम इससे, तकब्बुर। मैं हाँ? हाँ? मेरी तो नहीं है यार, लेकिन मैं दे तो सकता हूँ, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये हूँ, अबे तू क्या करेगा तुम, ये वो फड़ियां मारते हैं, फड़ियां मारते हैं, सोचते नहीं कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्या कह रहा हूँ। तकब्बुर, ओहो, इतना अल्लाह के नजदीक इतना नापसंदीदा अमल है कि आप अली सलातु वस्सलाम की मौजूदगी में, कबायर सहाबा की मौजूदगी में, हजरात सहाबा में से चंद सहाबा के मुंह से एक थोड़ा सा बात निकल गई, सख्त बात, ग़ज़वे हुनैन के मौके के ऊपर, वयौमा हुनैनिन इज़ा अजबतकुम कसरतुकुम फलम तुग़नि अनकुम शैआ, कि तुमने अपने कसरत के ऊपर जरा सा ज़ोम कर लिया था। उन्होंने कहा था ना कि आज तो हमारा मजमा बड़ा ठीक ठाक है, ये फतह मक्का के बाद जो है ये वाकया पेश आया था, तो उस मौके पर मुसलमानों की तादाद, क्योंकि इस्लाम बड़ा तेजी से फैला था तो मुसलमानों की तादाद ज्यादा थी काफिरों के मुकाबले में, और ये कबीला हवाजिन और सकीफ के लोग थे जिनके साथ ही मुकाबला होना था, वो तीर अंदाज कौम थी। उन्होंने सब कुछ कहा, अब तो भाई अब तो हमारा नंबर है, चलो भाई सब तैयार होकर आओ, और इसमें माल गनीमत भी बहुत मिला था, बहुत, इससे ज्यादा कभी नहीं मिला। लेकिन उन्होंने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया था, इज़ा अजबतकुम कसरतुकुम, कुरान ने नक्शा खींचा है पूरा, आज तो हम थोड़ी तादाद में ज्यादा हो गए, नौजवान थे, होता है बात अपनी, ये कि भाई मेरे पास एटम बम है, ये खोपड़ी होती है हिलती हर एक शख्स की, उस पर उनको अल्लाह ने हिला दिया और समझा दिया कि क्या हुआ था इब्तिदा में, सब कुछ पांव खड़ा गया, सब कुछ हिला जुला के दिखा दिया। तो ये तकब्बुर, ये अल्फाज अल्लाह को नापसंद है कि तुम पहले भी हमारे से जीतते थे या अपनी बलबूते पे जीतते थे, जब तुम थोड़े से थे, बेयारो मददगार थे और वो तादाद में ज्यादा थे, तब तुम्हें हमने तुम्हें जिताया था, जब तुम्हें हमने तुम्हें शिकस्त से बचाया था, अब क्या करोगे, कर लो, दिखा दिया फिर फर्जाड़ो सब कुछ, हवा हवाई सब कुछ बराबर हो गया। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जाहिर है मिले, तौबा की, इज्तिमाई तौबा की, सबको ख्याल आया, अल्लाह के रसूल को वही के जरिए से बताया गया, वो सारा एक तफसीली वाकया, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि वो भी जबकि अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, बड़े बड़े कबायर साहबा मौजूद हैं, अल्लाह को ये बात पसंद नहीं आई। और मैं और आप किस खेत की मूली हैं, किस बात पे करते हैं, किस बात पे बात करते हैं, ये जो तफावत है ना, ऊपर नीचे होने का, बड़ा होने छोटे होने का, शुक्र करो अल्लाह ने आपको मालिक बना दिया, किसी को नौकर बना दिया, अल्लाह इस पर भी कादिर था कि मुझे नौकर बना देता, उसको मालिक बना देता, तो ये तफावत थोड़ा बहुत अल्लाह ने जो रखा है ये एक निजाम चलाने के लिए, इस पर आदमी को फूफा नहीं करनी चाहिए। जब ही तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुलामों के साथ, नौकरों के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया था, फतह मक्का के मौके के ऊपर, हज्जतुल विदा के मौके के ऊपर, इसीलिए तो कि कोई ये ना समझना कि मुझे अगर आका बन गया या मैं बड़ा हो गया तो मेरी कोई हैसियत बन गई। अपनी आप को महफूज रखना, अपनी जुबान की हिफाजत करना, कोई उसको नीचा नहीं दिखाने की कोशिश करना। तो सबसे बड़ा गुनाह तो हम क्या करते हैं मेरे दोस्तों, तकब्बुर। इसलिए इससे अपने आप को बचाओ। कई कोई लफ्ज कभी किसी के लिए, वो हमारे बड़ा मुहावरा मशहूर है ना कि भाई बड़ा निवाला खा लो, बड़ा बोलना बोलो, कभी बड़ा बोलना बोलो भाई, कुछ नहीं मालूम होता इंसान भाई, कुछ नहीं कर सकता, तो इसलिए इसको इससे बचना चाहिए। दूसरा, हम इससे अक्सर गुनाह, मैंने आज कहना वो तो गीबत, झूठ, ये तो एक आम सी बात है, ये तो एक यूज्ड टू रूटीन वर्क जिसे कहते हैं हम लोग का, कोई बात ही नहीं, कारोबारी हजरात माजरत के साथ, गैर कारोबारी भी, पर खुश होने की जरूरत नहीं है,
कोई ना कोई किसी ना किसी दर्जे में हम झूठ बोल रहे होते हैं। कितना बड़ा गुनाह का इर्तिकाब हो रहा होता। दूसरा गुनाह मैंने अर्ज किया, माँ बाप की नाफरमानी, ये भी किसी ना किसी दर्जे में हम जुबान से कहते हैं। जब भी तो कुरान ने कहा वला तकुल लहुमा उफ, जुबान से उफ कहता है ना आदमी, परेशान होता है, परेशान करता है। और ये जो मैं गिना रहा हूँ ये चार बड़े गुनाह भी हदीस में आते हैं कि इन बड़े गुनाहों की वजह से भी बहुत सारी मुसीबतें आती हैं इंसान के ऊपर। तो माँ बाप की नाफरमानी, माँ बाप को साथ जुमला इस्तेमाल करना, सख्त जुमला इस्तेमाल करना, ये बदतरीन गुनाह करार दिया, बदतरीन गुनाह है। इसलिए इसके लिए भी आदमी को ख्याल करना चाहिए कि कहीं कोई ऐसा जुमला आम आदमी के लिए भी, फिर वालदेन के लिए खास तौर पर जिनके ऊपर सारा हमारे हमारी जन्नत और दोजक मौकूफ है, उनके लिए भी कोई ऐसा लफ्ज इस्तेमाल ना करो, बल्कि आप अपने आप को झुका दो उनके आगे। वकुर रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अपने आप को बिल्कुल ऐसा हो जाए जैसे कुछ था ही नहीं। तो इसलिए अगर आज आपको अल्लाह ने बड़ा बना दिया तो आपने ही उनकी उंगली पकड़ के चलना हमने सीखा है भाई, किसी और से नहीं सीखा, आपने हमारे लिए किया किया कैसे ये जुमले बोलते हैं ना, यही तो सारी चीज है। आपने किया तो कौन सा एहसान किया, मोहल्ले वाले पालते ना जब, बहुत अच्छा रहता फिर। तो इसलिए उनकी तो हर वक्त अपने आप को इस जुबान से जुमले आदमी बोलता है ना, इसलिए शरीयत ने कहा कि उनकी नाफरमानी ये बदतरीन गुनाह है। तीसरा जुल्म करना, जरा सा किसी के पास कोई ओहदा आ गया, जरा सा किसी के पास कोई माल आ गया, जरा सा किसी के पास कोई चीज आ गई, सामने वाले के ऊपर आदमी नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, अपना असर रसूख इस्तेमाल करते हुए दूसरों के ऊपर जुल्म कर रहा होता है। जुबान से जुल्म, क्योंकि जुबान से भी होता है और अमल से भी होता है, दोनों तरह होता है, कहकर भी होता है किसी को जुल्म, आदमी किसी को नुकसान पहुंचाना चाहता है, ये कर दो उसके बाद ये कर दो, तो जुल्म हो रहा है, कहकर कर रहा है, और अमल के तौर पर खुद भी आदमी कर रहा होता है। जैसे भी मैंने आपको मिसालें दी थी, किसी का माल मार लिया, किसी का विरासत मार ली किसी का, ये भी जुल्म है। तो इसलिए मेरे भाई इसका भी ख्याल रखें कि हमारे हाथों से किसी जुल्म ना, कोई जुल्म ना करे, हम कोई जुल्म ना हो हमारे सरजद हो जाए हमारे जुबान से, हाथ पांवों से। और चौथा जो गुना जो सबसे ज्यादा हम इस जुबान से करते हैं, जो मैंने अभी शुरू में जिक्र किया कि सामने वाले के ऊपर इल्जाम तराशी, बोहतार तराशी, आर दिलाना, सामने वाले को कुछ कुछ जैसा जो दिल चाह मुंह से कह देना, कमजोर है तो बेचारा जो कमजोर होता है किसी एतबार से उसको तो ज्यादा दबाया जा रहा होता है, उसको ज्यादा नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही होती है। आर दिलाना मामूली बात नहीं मेरे भाई, किसी को आर दिलाना, हदीस की रूह से उस वक्त तक उसको मौत नहीं आएगी जब तक अल्लाह रब्बुल इज्जत उस शख्स को उस चीज में मुब्तला ना कर दे जिसने सामने वाले को आर दिलाई जिस चीज के बारे में। क्या समझ रहे हैं इसको, मामूली चीज। अच्छा फिर वही बात आई ना, ये आर दिलाना भी अपने आप को बड़ा समझना होता है ना आदमी, जब भी सामने वाले कमजोर समझ रहा होते हैं और ये भूल जाता है कि मेरी कोई हैसियत, मैं तो बिल्कुल पाक साफ हूँ, दूध का धुला हुआ हूँ। जब भी आदमी सामने वाले को आर दिला रहा होता है, अगर आदमी अपने बुराइयों को और अपनी उस चीज को महसूस करे और देखे तो फिर काम सामने वाले को ये नुकसान नहीं पहुंचाएगा, सामने वाले को फिर नहीं देखेगा इस तरीके से, इस बुराई से। मैं अपने आप को कुछ समझ रहा होता हूँ, मैं अपने आप को कोई मेरी अपने दिल के अंदर एक चीज होती है जब मैं सामने वाले को आर दिला रहा हूँ, अपने ऐबों को आंखें बंद करके सामने वाले को मैं उसके ऐब दिखा रहा होता हूँ। कौन सा ऐसा शख्स है, अंबिया, फरिश्तों और मासूम बच्चों के अलावा, जो ये कह सके कि मैं पाक साफ हूं, मेरे अंदर तो कोई बुराई नहीं, झूठ बोलता है हर शख्स, किसी न किसी दर्जे में किसी न के अंदर कोई ना कोई बुराई मौजूद है। वो तो सामने वाले से पूछो बताएगा ना, बेगम साहिबा से पूछो वो बताएगी, जिसके पास काम करते हो वो बताएगा, मोहल्ले वाले बताएंगे, मस्जिद के नमाजी बताएंगे, मैं तो बहुत अच्छा हूँ, क्या ख्याल है? वो तो सामने वाला बताएगा ना कि आप कितने अच्छे हैं, और आप सामने वाले को बुरा भला कहने में लगे हो। तो इसलिए किसी मुसलमान को आड़ दिलाना, इसको भी बदतरीन गुनाह करा दियो। मैंने कहा ये भी जुबान से ही होता है, इसलिए जुबान को मेरे दोस्तों
हिफाजत करनी है। और सबसे अच्छा जब अल्लाह की याद में मेरे दोस्तों इसको लगाए रखोगे तो टाइम ही नहीं मिलेगा ना फिर दूसरी चीजों का, क्या ख्याल है? और फिर उसकी बरकत से बहुत सारी चीजों से खुद ब खुद महफूज भी रहेगा, क्योंकि एहसास हो रहा होगा यार मैंने अभी तो अल्लाह का नाम लिया, मैं उसको गाली दे रहा हूँ, फौरन रुक जाएगा। सीधी सी बात है, फौरन ख्याल होगा, फौरन एहसास होगा। तो अल्लाह की याद अल्लाह की हर वक्त जुबान पे, इंसान ना रतबुल लिसान रहे, जबान तर रहे उसकी अल्लाह की याद में, तो फिर इंशाल्लाह मेरे दोस्तों जबान की हिफाजत खुद ब खुद हो गई। वही मौली साहब ने तावीज़ दिया था ना खातून को कि किस तरीके से होने का था, बस उससे कहना है इस तावीज़ को दांत में दबा ले, और जब सामने वाली कोई सामने सास या कोई नंदे बोले और जोर से दबाना, जितना बोले और जोर से दबाना, वो खामोश हो जाएंगे। तो बात वही थी ना कि उसकी जबान बंद होगी तो सामने से कोई मसला खुद बहुत खामोशी हो जाएगी ना, तो वही तावीज़ यही आपको बता रहा हूँ मैं कि आप अपनी ज़ुबान पर खूब अल्लाह की याद करो, खूब अल्लाह को पढ़ो, कुरान तिलावत जिक्र इसका, अल्लाह की बड़ाई अल्लाह की अजमत, जब ये सब चीज़ें होंगी तो दूसरी चीज़ों का फिर तो ये तावीज़ दबा लो दांतों में भाई, तो फिर इंशाल्लाह मनसमता नजा, खामोशी होगी निजात होगी। फितने फसाद यूं ही तो होते ना, ईंट का जवाब कुछ नहीं तो पत्थर से तो मैं दे ही रहा होता हूँ ना, तो मसले शुरू हो जाते हैं। थोड़ा इसके लिए मुजाहिदा करना पड़ता है, मैं भी बड़े मजे से कह रहा हूँ, मेरी हो सकता है जबान चल जाती हूँ, लेकिन थोड़ा सा 10 जगह में से 9 जगह एक दफा कम कर लो, फिर एक दफा फिर कम कर लो, आहिस्ता आहिस्ता सोच तो लें कि हमें अब इस जबान की हिफाजत करनी है। ये दोस्तों नियत तो कर रहे हो ना, इंशाल्लाह इस जबान की हिफाजत करेंगे, और हिफाजत अल्लाह की याद से होगी मेरे दोस्तों, यही नुस्खा है, बेहतरीन नुस्खा यही है। हम इससे ही अगर समझ लेंगे तो बहुत कुछ हमें मिल जाएगा। अपने काम से काम रखिए, अपने आप को रखें महफूज रखें, तो इंशाल्लाह उल अजीज ना दूसरों पर तनकीद का हमें मौका मिलेगा, ना किसी की तनकीस हो रही होगी, ना किसी को नुकसान पहुंचाने का सोच रहा होगा आदमी अपनी जिंदगी में, होगा फसाद झगड़ा जो कुछ भी है इस जुबान की वजह से। मेरे दोस्तों इससे हिफाजत कर कोशिश कर लें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला सारी चीज़ों से महफूज रखेंगे। अल्लाह ताला मुझे भी इसकी हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए, और आप तमाम हजरात को भी। जज़ाकअल्लाहु खैरन अहसन जज़ा। है कुछ साथी के जहन में कोई बात? नमाज में आंखें खोल कर पढ़ने का हुक्म है, नमाज बंद करके आंखें बंद करना मकरूह है। हाँ, अगर आप कहीं कोने में अल्लाह के लिए रात के टाइम पे उठें तो अल्लाह से राज़ो नियाज हो रही है तो फिर तो कोई मसला नहीं, जो चाहो करो, लेकिन आम हालात के अंदर अगर नमाज पढ़ लें तो उससे आंखें खोल के पढ़नी चाहिए। जी अगर आप रुकू यानी खड़े होने के करीब हैं तो खड़े हो जाएं, और अगर आप बैठने के करीब हैं ये कायदा है तो आप बैठ जाइए, ये तो आप खुद फैसला करेंगे। बैठने के करीब हैं आप बैठ जाइए, खड़े होने के करीब हैं आप खड़े हो जाइए, बैठेंगे तो कुछ नहीं खड़े हो जाएंगे तो फिर उसके बाद सजदा सहब हो जाएगा नमाज में आखिर, नहीं खड़ो के वापस नहीं आने जी, बस खड़ो गए तो फिर हो गए। अजान में है, हाँ तकबीर में है, हाँ असल में हाँ मैं आपकी जी मैं आपकी बात समझ गया। भाई ने सवाल ही किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आए तो हदीस में आता है कि दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, तो हक है। तो हम जो मुख्तलिफ चीज़ों के मुख्तलिफ लागों में सुनते रहते हैं कहीं कहीं नाम आए, जैसे खसूसन अजान के वक्त है, नमाज के अंदर सुन लिया इस किस्म की, तो इस मौके के ऊपर हमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ना, क्योंकि ये एक हिकायत नकल की जा रही होती है, एक चीज़ बयान की जा रही होती है। ये तो उस वक्त जब वैसे नाम मुबारक नाम के तौर पर ही लिया जा रहा हो उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद शरीफ पढ़ने का हुक्म है, लेकिन जब कोई हिकायत चल रही है या कोई पीछे से कोई बात पहले से चली आ रही है वो तो एक सिलसिला जिक्र किया जा रहा होता है, उस सूरत के अंदर आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़नी। अजान के वक्त में भी अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहना है, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अजान के जवाब में अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह ही कहना है,
वहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहना, इस तरह तकबीर के मौके इकामत हो रही है उस वक्त भी यही है, अशहद अन्न मुहम्मद रसूल, अशहद अन्न मुहम्मद रसूल। तो इस लिहाज से जब नाम आए यहाँ, जिस हदीस में आता है जब नाम आए यहाँ, नाम ये मुतलका नाम नहीं, बल्कि जिस जगह कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ही मुबारक वहाँ आए, जैसे कि मैं अभी इस वक्त बैठ कर बहुत सी जगह बहुत मरतबा मैंने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया, उस मौके के ऊपर हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ेंगे। अच्छा, उसके अंदर भी मसला वजाहत कर दूँ, ये भी है कि अगर मजलिस में कई मरतबा नाम आया और एक मरतबा भी अगर पढ़ लिया तो वो भी हक अदा हो जाएगा, लेकिन अफजल और बहुत ज्यादा सवाब की बात है कि हर मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बल्कि हमारे उस्ताद तो यहाँ तक फरमाया करते थे, हमारे जैसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या होता है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ओ भाई जबान में मिठास तो लाओ, पता तो चले क्या बोल रहे हो, हड़ौड़ी में क्या हो रहे हैं मचा, आप अली सलाम का नाम आ रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोला करो पूरा, जल्दी पढ़ने की क्या जरूरत है, हक अदा कर नहीं सकते तो कम से कम कुछ तो हम बोल के, कुछ तो हम अपना फहरिस्त में नाम लिखवा लें कि जी हम हमने पढ़ा था। तालीम में भी नाम आया ना, तो नाम में तो आ सकता है, नाम में पढ़ना है आपको, नाम तो नाम लिया जा रहा है जिस मौके पर नाम लिया जा रहा है उस मौके पर। देखो नमाजी के आगे से गुजरना बहुत बड़ा गुनाह है, हदीस में आता है कि अगर किसी शख्स को पता चल जाए उसका गुनाह तो 40 तक, ये अल्फाज आते हैं मुहद्दिसीन ने इसके तर्जे में अलग किए कि 40 बरस तक खड़ा रहना पड़े तो खड़ा रहे, बाद ने कहा कि 40 महीने तक खड़ा रहे तो खड़ा रहे, बाद ने कहा कि 40 दिन तक खड़ा रहना पड़े तो खड़ा रहे, 40 के अल्फाज आते हैं अरवाइन के। तो अब इससे आप अंदाजा लगा लेंगे सामने से गुजरना कितना बदतरीन गुनाह है, लेकिन अब गुजरने की थोड़ी सी बता दी गई है तरतीब कि अगर जिस जगह वो नमाज पढ़ रहा है उससे आगे वो सफ और उससे आगे दो सफ, अगर मस्जिद बड़ी है तो तीन सफे हो गई जिसमें वो पढ़ रहे हैं और दो तीन उससे आगे तस्वीर यानी सबसे सामने से गुजर सकता है, या फिर कोई चीज कोई सुतरा वगैरह रख दिया जाए फिर गुजर सकते हैं, या आसा वगैरह कोई आपने आसा लेके कोई खड़ा हो गया अब सामने से लोग गुजर गए ये भी हो सकता है, सही कई लोग गुजर गए आखिर में उसके आसा की वजह से वो भी यूं निकल गया ये भी हो सकता है, आसमान या किसी आदमी को खड़ा कर दिया एक मौके पर कि भाई जितने से गुजर सकते हैं गुजर जाएं और जब आखिर में वो तो वो भी निकल जाए। इसीलिए कहा नमाजी आदमी के बिल्कुल पीछे जो बिल्कुल खड़ा हुआ है ये अगर यूं टर्न हो जाएगा तो ये गुजरना नहीं होगा, ये गुजर सकता है, इसे गुजरना नहीं कहेंगे, गुजरना होता है ये कहीं सामने खड़ा ना ये आदमी सामने से निकल जाए ये है गुजरना, इसे शरीयत ने मना किया और हदीस में इसकी मुमानियत आई। हाँ नमाजी को भी हक हासिल है और अरबों का तो दस्तूर बहुत है, ये आज भी दस्तूर है, हमारे क्योंकि इसका रिवाज नहीं है इसलिए इस पे झगड़े भी हुए हैं, लेकिन कोई ऐसा मसला नहीं है, हदीस में भी आता है कि उठा के फेंक भी सकते हो तो फेंक दो, हाँ कि हम नमाज जब पढ़ रहे हो और सामने गुजरा तो आप हाथ उसको यूं करके रोक सकते हैं, ऐसा आप रोक सकते हैं, वही जैसे जगह धकेल भी सकते हैं अगर सामने आ रहा है वो नहीं समझ रहा, बच्चा तो जाहिर नहीं समझेगा लेकिन बड़ा उसको अभी करके धकेल भी सकते हैं नमाज से, लेकिन हमारी क्योंकि इसका रिवाज नहीं है इसलिए वजह अगर इस सुन्नत को जिंदा करना चाहे कर सकते हैं कोई मानियत नहीं है, लेकिन हौसला भी होना चाहिए उसके बाद क्या होगा, तो इसलिए कोई ऐसा मसला नहीं है, गुजरने वाले को जो है वो बस गुजरने वाला एहतियात करे कि गुजरे नहीं इसका ख्याल रखे, बहुत ख्याल करना चाहिए, कितनी जल्दी है कितनी इमरजेंसी है वो एक अलग मौसू है कि भाई पेट खराब हो रहा है निकल रहा है बाथरूम का खतरा है वो तो एक अलग मौसम, वो जल्दी से किसी को खड़ा किया है रुमाल आगे क्या निकल जाए, लेकिन आम हालात के अंदर है इत्मीनान है, खास तौर पे हमारे यहाँ नमाज के बाद तो हम ऐसे भागते हैं जैसे नीचे कोई आग लगी हुई होती है, दौड़ करके ऐसा सलाम फेरे नहीं इमाम के पीछे ऐसे भागते हैं, ओ भाई इतने बड़े मुफ्ती मुत्तकी बनने की जरूरत नहीं, अगर आपको दुआ नहीं मांगनी है भाई नहीं है साबित भाई, अच्छा भाई साबित नहीं है मौलवी साहब कहाँ साबित है दुआ मांगना, ओ भाई मत मांग यार, लेकिन कम से कम दूसरों के लिए तो परेशानी का सबब नहीं बना, आप गुजर रहे ठाक ठाक उससे फलांग रहा उसको फलांग रहा है उसको सर पे मार रहा है वो बेचारा वो यूं गुजर रहा है वो नमाज पढ़ रहा है कुछ, कितनी खतरनाक बात है, अब जो हम नुकसान अजियत पहुंचा रहे हैं एक दुआ ना मांगने का तो बड़ा फतवा याद था लेकिन चार आदमियों को आपने तंग करके गुजरे ये किसका गुनाह कौन सा मालेगा, इसलिए भाई नहीं मांगनी मत मांगो तो अपना दुरूद शरीफ पढ़ते रहो इस्तगफार पढ़ते रहो बैठे रहो, जब जब इमाम दुआ से फारिग हो जाए अब आप जाइए जहां से जो रास्ता बना है जिस रास्ते से गुजरना है गुजर जाइए कोई मानियत नहीं, समझ में आई भाई। पीछे वाले अगर किसी शख्स का वजू टूट गया और वो अगली सबसे ज़ाहिर है उसको रुकना तो नहीं है वो चला जाएगा हाथ रख के चला जाए
उसके लिए ये भी ऐसे लगे ऐसे सफ में यूं भी चला जा सकता है और यूं बीच से भी तोड़ता हुआ जा सकता है, दोनों जरा उसको हक हासिल है। कपड़ा रख लिया, मुंह पे हाथ रख लिया, सामने वाला समझ जाए कि भाई इसका वजू टूट गया है। अब अगला मसला ये कि वो जगह खाली नहीं रहनी चाहिए, पीछे वाले का हक है कि वो सबसे अच्छा ये, इसलिए कि अगर इधर वाला होगा तो सबको हिलना पड़ेगा, सारी लाइन से हिलेंगे ना फिर, लेकिन सामने वाले का हक है कि वो आके इसको पुर कर दे, फिर उससे पीछे वाला उसको पुर कर दे। तो इसमें चार तीन चार आदमी से हिलेंगे, ज्यादा नहीं हिलेंगे, और इसमें 25-40 आदमी हिलना पड़ेंगे। अरे यूं होगा तो यूं होगा रहेगा, होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, सबको हिलना पड़ेगा। इसलिए ये सबसे अच्छा है कि आगे वाला यूं सीधा क्रॉस में आकर खड़ा हो जाए, जो भी जिसको भी मौका मिल रहा है आगे। वैसे तो उसूल है जो बिल्कुल पीछे वो वाला चला जाए, लेकिन अगर उसको नहीं मसला पता तो साइड वाला यूं तिरछा आगे आ जाए ताकि उसको पुर करे। ठीक है जी। हाँ अब देखो बॉक्स तो हर जगह नहीं होते, एक छोटे छोटे बॉक्स भी होते हैं, उसको तो फैलांग सकता है, ये जरा वो है, लेकिन अगर फैलांग लेगा तो इसमें भी मसला नहीं है, बस नमाज नहीं टूटेगी आपकी, इसलिए कि आप एक हुक्म को पूरा करने जा रहे हो। लेकिन फिर मैंने कहा जरा ख्याल से फैलांगना भी जरा ख्याल से है, ऐसा ना हो कि फिर उसमें बीच में मसला बन जाए कि चार आदमी नमाज तोड़ के आपको पकड़ रहे हैं, आगे पीछे हो जाए आपकी हड्डी, इसका भी ख्याल रखना है। उससे कोई मसला नहीं है, हाथ बांधते हुए चला जाए, बगैर हाथ बांधते हुए चला जाए, आगे बढ़ना है उसे, हाथ बांधना अगर बांधना मसला नहीं है। अजान अगर हो जाए तो वजू कर। देखिए वैसे तो अजान का करते वक्त तो जब आदमी अजान सुन रहा है तो उसका हक है कि उसका अजान का जवाब दे, और तिलावत है तो बेहतर ही है कि बंद कर दे, लेकिन अगर तिलावत जारी रखेगा तब भी कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन इन्होंने सवाल ये किया है कि वजू में अगर एक आदमी है तो वो क्या करे, फिर आदमी वजू करता रहे, वजू के जो पढ़ने के वो पूरा पढ़े वो करे, और उसके बाद फिर आकर बकिया हिस्से का अजान का जवाब दे दे, लेकिन उसके लिए यह है कि वजू के चीज़ें जो पढ़ने की वो पढ़े। सजदे की हालत में नमाज के अंदर जैसे नवाफिल के अंदर बाज़ दुआएं मासूरा हदीस से साबित हैं, वो दुआएं तो पढ़ सकते हैं, लेकिन ये जो हमारे एक रिवाज बना हुआ है कि जी आए अल्लाह अकबर करके सीधा यानी नमाज खत्म हुई और फिर सजदे में जाके रुकू सजदे में जाके दुआ मांगी, इसकी शरीय कोई हैसियत नहीं है, ये समझ लीजिएगा। फिर वही कहूंगा हाँ अगर कोई बात है कि रात के वक्त उठे और एक कैफियत तारी हो गई आदमी पर, वो तो फिर आदमी में वजह था कैफियत आ जाती है ना, फिर अल्लाह से मांगना है आज तो अल्लाह से लेकर ही जाऊंगा, और फिर उसमें अगर लुढ़क गया तो इंशाल्लाह फिर कबूलियत हो जाएगी। लेकिन आम हालात के अंदर बैठा हुआ जब सलाम फेरा दुआ कर वजाइफ की अब जाके जा रहा है रुकू में अब सजदे में जाकर मांग रहा है, इसकी कोई हैसियत नहीं है, शरीयत में इसकी कोई नहीं है। हाँ वो तो है कि जब सजदे में एक आदमी नमाज पढ़ रहा है नवाफिल अदा कर रहा है तो उसमें बाज़ दुआएं सबीत में साबित हैं, अल्लाहुम्मा आति नफ्स तक्वाहा वज़क्किया अंत खैरु मन ज़क्का अंत वली मौला, वो पढ़ सकता है। आप मेरी बात समझ गए ना, बात वजाहत हो गई ना, कोई जो हमारे यहाँ रिवाज है वो गलत है, बाकी जो हदीस में पढ़ने का है हाँ ये नहीं है, ये कुछ नहीं है, ये सब ऐसे ही है अपनी तरफ। बस उसके बाद फिर कटोरा भर के पानी पिए और क्या, वजू तो गया उसका, रोजा तो गया उसका, रोजा जो है वो याद रखिएगा निस्यान से मुआफ है, गलती से मुआफ नहीं है। निस्यान का मतलब आपको पता ही नहीं और आप आए फ्रिज से खोला अपना डगड़ गड़ पी गए, ये है निस्यान, भूल, इसकी कोई मसला नहीं। लेकिन अगर ये गलती है, ये खता है, इसे कहते हैं अरबी में खता, कि आपको पता होना चाहिए कि आपको जब मना किया जा रहा है कि कुल्ली में ज्यादा मुबालगा ना करो, गुस्ल में जब मना कर दिया जिसमें आम हालात में कहा जाता है तो आम वजू के वक्त तो बिल्कुल ही, अब कतरा जब चला गया दो तीन तो वजू रोजा गया, ये खता है, ये खता है। नाक के बारे में भी ज्यादा खींचने की जरूरत नहीं, बस हल्का सा पानी लेकर बस उंगली गिली करके जरा तर कर ले, ये भी काफी है इंशाल्लाह, हुक्म पूरा हो जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल किया इन्होंने जो अक्सर लोगों को पता भी नहीं है, मैं वैसे अक्सर बयान करता हूँ अपने उस जब होता है, इन्होंने सवाल ये किया कि ईद की नमाज, मगर उससे पहले जहन में रखो कि भाई जल्दी उठ के जल्दी नमाज के लिए ईद पे जाओ, ताखिर ना करो, ठीक है ना, ईद के लिए फजर, देखो लैलतुल जायजा मनाने का मकसद रात भर चाय पीकर जागना जरूरी नहीं है मेरे भाई, बहुत माजरत के साथ, हमारा ये नौजवान भी गैर नौजवान भी, लैलतुल जायजा भाई जितनी हिम्मत अल्लाह ने ताकत, अब नमाज पढ़ के फजर की सो जाता है लैलतुल जायजा मनाकर, अब ईद के लिए भाग रहा होता है, ये गलत है, आप दो तीन घंटे रात को सो जाओ यार,
इंशाल्लाह लैलतुल जायजा का सवाब मिल जाएगा। और फजर की नमाज पढ़ के अब ईद की नमाज की तैयारी का अपने आप को तैयार करो। मैं वैसे आपको नहीं कह रहा, अल्लाह ना करे, मैं मुतलकन बात कर रहा हूँ, मैं क्योंकि हमारे आवाम में चीज बहुत राइज है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ। तो अब ईद की नमाज, लेकिन बहरहाल भाई का सवाल बहुत अच्छा है, वो मैं आपको बता दूं। इन्होंने सवाल किया कि अगर ईद दैन, क्योंकि 6 जायद तकबीरात हैं, 3 पहली रकत के अंदर, 3 बाद वाली, अब ये किसी वजह से आदमी की वो तकबीरात अमूमन पहली रह जाती, क्योंकि अरे पहली रकत में आदमी देर से अगर पहुंचा, खुदा ना खासा किसी वजह से दूर है, फंस गया, गाड़ी में फंस गया, कोई मसले हो सकता है, हम तो अच्छा गुमान रखेंगे ना। तो अब पहली जो 3 तकबीरात, अब अगर उसकी निकल गई और इमाम किरत कर रहा है, शुरू हो गई किरत, क्योंकि वो तो शुरू में की जाते ना तकबीरात, किरत कर रहा है, आप शामिल हो जाइए, और जब आप रुकू में जाएं, अल्लाह अकबर कह के जब इमाम के साथ, तो जल्दी जल्दी अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ये 3 जायद तकबीरात जो वहां रह गई थी यहाँ पर अदा कर ले। समझ गए, तस्बीह ना भी पड़ी तब भी अल्लाह अकबर तो तस्बीह है, क्योंकि ईद दिन में अगर इमाम खड़ा हो गया तो आप नहीं कर सके ना, वो मसला नहीं है। ठीक है भाई, दोस्तों समझ में आ गया मसला, ये मसला समझ में आ गया। हाँ वो मैं अच्छा, पूरी जगह चली गई तो उसमें भी यही करें, उसमें भी यही करें, पहली रकत तो निकल ही गई अगर जैसे मौका ही नहीं मिला, दूसरी रकत में शामिल हो रहा है। फिर अगर जामा मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ रहा था, जल्दी किसी पढ़ रहा था, तो जामा मस्जिद वाली पूरी में चले जाकर एक निकल जाए, तो मैं तो मशवरा ये दूंगा, अगर एक रकत पूरी निकल जाए ना, तो अगर किसी दूसरी मस्जिद में जा सकते हैं तो वहाँ नमाज अदा कर ले, ज्यादा बेहतर। हाँ, जामा मस्जिद में जो ताखिर से होती है, अगर यही मसला मामला आ जाए वाला, तो बस, तो फिर उसके लिए यही है कि बाद में उसको दूसरी रकत के अंदर फिर वही तकबीरात उसने पढ़ ले रुकू में। ठीक है, अगर कोई और मौका मिल रहा है तो कहीं और जाके नमाज अदा कर ले भरपूर तरीके से, पूरे अहसन तरीके से, लेकिन अगर बिल्कुल आखिर वक्त में ही, वहाँ पे भी आखिर वक्त में शामिल हुआ है, तो फिर उसके लिए यही है कि वो तकबीरात बाद में कह ले। ठीक है, उस ख्याल को धुतकारिए और कोई परवाह नहीं कीजिए, क्योंकि ये शैतानी वसवसा होता है, ये आदमी को वहम में डालने वाले थे, इसलिए जब एक आदमी खड़ा हुआ है तो क्यों खड़ा है सोचे, मैं वैसे कह रहा हूँ, सूरह फातिहा पढ़ेगा खड़ा हो, नमाज में खड़ा हो सूरह फातिहा क्यों नहीं पढ़ेगा आदमी, अब शैतान बरगलाता है, अरे तेरी तो सूरह फातिहा रह गई, तेरी सूरत रह गई, तूने पता नहीं सुरकू भी सही किया नहीं किया, अरे तूने तो पता नहीं वजू भी सही किया था नहीं किया था, जाए दोबारा जाके वजू कर, यहाँ लाके मारता शैतान, वहमी वहम बना देता, वहमी बना देता, इसका कोई हल नहीं है। इसके लिए बस ये कि आदमी छोड़े और चलता रहे, परवाह ही ना करे। ऐसे लोगों का जवाब तो मैं ये देता हूँ कि भाई ऐसी 2-4 नमाजें खराब होंगी ना, दोहराना नहीं है नमाज को कभी भी, जिसने नमाज एक मर्तबा दोहरा ली वाकई खराब हुई, वो दोहराने वाली बात को मना नहीं कर रहा हूँ, ये वो जो वहम के तौर पर दोहराता है उसके लिए कह रहा हूँ, पूरी बात समझ लो, उसकी नमाज हमेशा के लिए वहमी बन जाएगी, अगर कभी दोहरानी नहीं है वहम वाली नमाज, और यहाँ पता नहीं हुआ ही नहीं हुआ, पता नहीं वजू हुआ नहीं हुआ, चलो जरा दोबारा वजू करते हैं। मैं ऐसे अशखास को भी जानता हूँ जो इस वहम की वजह से 55 मिनट नहाने में लेते हैं, 1.5-1.5 घंटा नहाने में लेते हैं, खुद बता रहा है वो, उसने मुझे बताया, मैं नहीं कह रहा, 1.5-1.5 घंटा। मैंने ऐसी मजाक में उससे उस दिन कहा, अबे मैं तो 5 मिनट में जाता हूँ नमाज पढ़ के, नहा के बाहर निकला तो 5 मिनट, कहते हैं 5 मिनट, 5 मिनट में तो मैं सिर्फ वो जगह को सफाई करने में मुझे 15 मिनट लगते हैं। ये उसने मुझे जवाब दिया, ये अल्लाह महफूज रखे मेरे दोस्तों, ये बहुत वहम खतरनाक तरीन चीज है। वो पानी का जिया अलग कर रहा है बेचारा नुसा, वो मैं कहता हूँ तुझे फ्लैट वाले रहने कैसे देते हैं उस मोह फ्लैट के अंदर, तो सारा पानी तो तू पा देता होगा यार, हंसता है वो, कहते बस हो जाता है वो, इंतजाम कर लेता हूँ। इसलिए वहम, ओह बहुत खतरनाक चीज़ है, बहुत बुरी बीमारी है, बहुत बुरी बीमारी मेरे दोस्तों, इससे अपने आप को पना मांगा करो, अल्लाह से माफी मांगा, अल्लाह मुझे वहम की बीमारी ना डाले। चले जी, जी सजदा सिर्फ इस पर नहीं, मैंने आपको बताया था कल भी परसों के भी कि देखिए किसी भी फर्ज के छूट जाने से सजदा सहव नहीं, दोनों सजदे फर्ज हैं, अगर आपका एक सजदा रह गया आप समझ रहे हो तो अब आपको नमाज गई, और शक में हो तो फिर वो मैंने कहा कि शक करना ही नहीं है, करना ही नहीं है, मैंने 2 सजदे किए, मैं मुसलमान हूँ, नमाज पढ़ रहा हूँ, 2 सजदे करूंगा, सीधी सी बात है, फौरन झटक दो, और अगर वाकईतन एक सजदा रह गया तो नमाज ही नहीं हुई, चाहे इमाम के पीछे पढ़ लेते तब भी नहीं हुई, चाहे अकेले पढ़े तब भी नहीं हुई, उसका नेमुल बदल वाजिब के तर्क से, मैंने आपको बताया था उस किताब में देख लीजिएगा, वाजिब के तर्क से जो है वो सजदा सहब है, वाजिब के आगे पीछे करने से, वाजिब को छोड़ देने से। जी नहीं,
मरहूमीन का सदका फितर नहीं होता, सदका फितर जिंदा का होता है। अगर उस रात लैलत जिस दिन बच्चा यानी फितर जिसे कहते हैं ईद वाली रात में बच्चा पैदा होगा तो उसका दिया जाएगा, लेकिन अगर उस रात किसी का इंतकाल हो जाए तो उसकी तरफ से सदका फितर नहीं है। ठीक है जी, सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। अब थोड़ी देर के लिए अल्लाह अल्लाह कर लेते हैं। अल्लाह मेरे दिल को भी जारी कर दे, अल्लाह ताला मेरे दिल से भी कदूरत और जंग ख़त्म हो जाए, और आप हजरात के भी तरीका उसका वही है कि दोनों आँखों बंद कर ली, दोनों आँखों को बंद कर लीजिए, दोनों होंठों को मिला लीजिए, जुबान को ऊपर के तालू से लगाएं ताकि हरकत ना करें, दिल के अंदर ये ख्याल कीजिए बाएं जानी पहलू की तरफ है कि मेरे इस दिल के अंदर अल्लाह जल्ले जलालू अम्मा नवालू के जिक्र मुबारक के अनवारात और तजल्लियात का नूर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक से होता हुआ सिलसिला आलिया नक्शबंदिया के बुजुर्गानी दीन के तवस्सुल से आ रहा है। इससे मेरे दिल के अंदर से गुनाहों के जंग, जुलूमात, अंधेरात, कदूरात सब को जला देता है। मेरा दिल कहता है अल्लाह अल्लाह। اللهم آمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين